ये देखिए कैसे सिक्योरेक्स सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम ने व्यापारी को लाखों का नुकसान होने से बचा लिया। यहां सीसीटीवी कैमरा भी लगा था, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं सीसीटीवी सिर्फ रिकॉर्ड करता है, मगर सिक्योरेक्स के मोशन सेंसर की वजह से चोरों के अंदर घुसते ही अलार्म बजने लगा। और उसकी तेज आवाज सुनते ही चोर भाग गए। अलार्म की तेज आवाज से पास में सो रहे ऑनर भी जाग जाते हैं, जिसके बाद वे तुरंत स्थिति की जांच करते हैं। लेकिन सिक्योरेक्स अलार्म सिस्टम होने की वजह से कोई भी नुकसान नहीं होता। क्योंकि आएगा चोर तो मचेगा शोर। सिक्योरेक्स अलार्म सिस्टम लगाने के लिए अभी संपर्क करें।